मैंने गर्मियों वाली सब्जियों की शुरुआत सही समय पे और सही प्लानिंग के साथ की थी, इसलिए अप्रैल के दूसरे हफ्ते से मुझे पैदावार मिलने लगी है। तेज गर्मी में इनकी देखभाल और इनसे बेहतर पैदावार लेने के लिए हमें समय समय पर मिट्टी की गुड़ाई करते रहना है। इससे मिट्टी में नमी की मात्रा एक समान बनी रहेगी। इसके बाद हर 20 से 25 दिन में कोई भी ऑर्गेनिक खाद मिट्टी में डालना है। मैंने यहाँ पे ट्रस्ट बास्केट का वर्मी कंपोस्ट लिया है। मिट्टी की सतह को किसी भी ऑर्गेनिक मटेरियल जैसे कोकोमल से ढक देने से मिट्टी में नमी की मात्रा ज्यादा देर तक बनी रहेगी। किसी भी बेल वाली सब्जी को ऊपर चढ़ने और स्पेस को अच्छे से मैनेज करने के लिए